हेलो मिस्टर इराउद्दीन जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। इराउद्दीन जी, आपसे किसी को जरूरी बात करना है। आप जहां कहीं भी हो, जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी ने चाहने वाला आपको तहे दिल से याद किया है। इराउद्दीन जी, प्लीज पिक अप द कॉल।